ये मर्सिडीज़ 350 का बेल्ट साउंड है। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में बेल्ट का खिच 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 जो साउंड आता है, ये साउंड है। हमने जब डायग्नोस किया तो देखा कि इसके पहले भी इसका बेल्ट चेंज किया जा चुका है। जब हमने इसको चेक किया तो पता चला कि इसके टेंशनर में प्रॉब्लम है। मैं अभी बेल्ट निकाल रहा हूँ, आपको टेंशनर दिखाऊंगा कि इसका टेंशनर किधर आता है। ये आप देख सकते हैं अंदर जो जिसमें बेल्ट अटका हुआ है, ये अभी जो निकला वो टेंशनर है। टेंशनर के स्प्रिंग का जो है इसका टेंशन कम हुआ है, जिसकी वजह से बेल्ट उतना टाइट नहीं हो पा रहा। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में साउंड करता है। तो इसके टेंशनर को 2 बोल्ट आते हैं, वो बोल्ट निकाल करके हम जो है इसका टेंशनर चेंज करेंगे। हमने बोल्ट लूज़ कर लिए हैं। अभी थोड़ी देर में ये टेंशनर निकलेगा। उसके बाद में कस्टमर ने ही हमें इसका पार्ट्स मंगा करके दिया है। अभी ये प्रीमियम गाड़ियों के पार्ट्स मिलना कुछ मुश्किल नहीं है। इजीली हम बॉम्बे से वगैरह पार्ट्स को मंगा सकते हैं, और वो भी जीनियन में मंगा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये ओल्ड इसका टेंशनर है, हमने इसको निकाला, और ये है इसका नया टेंशनर। जो निकाला था वो भी गेट्स का है, और जो हम फिटिंग कर रहे हैं वो भी गेट्स का है। तो पार्ट्स इजीली अवेलेबल हो सकते हैं। आप अपने गाड़ियों प्रीमियम गाड़ियों का काम करा सकते हैं। ये हमने इंस्टॉल कर दिया। ये हम इसके बोल्ट टाइट करेंगे। बोल्ट टाइट करने के बाद में इसका बेल्ट फिट करेंगे। ये थोड़ा कंजेस्टेड जगह में होता है, जिसकी वजह से बोल्ट जल्दी टाइट नहीं होते, लेकिन हमारे पास इस टूल्स हैं तो आसानी के साथ टाइट हो जाएंगे। ये हमने दोनों बोल्ट इसके टाइट कर रहे हैं। ये बोल्ट टाइट करने के बाद में हमें ये है इसका बेल्ट। ये कॉन्टिनेंटल का बेल्ट है, मेड इन जर्मनी, 2397 इसका नंबर होता है। ये हमने बेल्ट इंस्टॉल कर दिया है। आप बेल्ट का डायग्राम देख सकते हैं। अल्टरनेटर टू ये बेल्ट जाएगा आइडलर टू टेंशनर, टेंशनर टू क्रैंक पुल्ली टू एसी कंप्रेसर टू पावर स्टीयरिंग पंप टू अपर